बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नई वीडियो के साथ दोस्तों खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि प्याज के क्या क्या फ़ायदे हैं आपकी मुर्गियों के लिए और चूज़ों के लिए। प्याज एक बेहतरीन एंटीबायोटिक का काम करती है आपकी मुर्गियों और चूज़ों। ये मुर्गियों और चूज़ों की इम्यूनिटी मजबूत करता है और उनको हर किस्म की बीमारी से महफूज रखता है। जी, प्याज को आपने सबसे पहले ग्राइंड कर लेना है और फिर इसको आपने अपने किसी भी दाने वाले बर्तन में दाने में मिक्स कर दें या विदाउट दाना भी आप दे सकते हैं, क्योंकि इसे चूज़े और मुर्गियां बड़े शौक़ से प्याज को खाते हैं। लाजमी नहीं आप इसे किसी दाने में मिक्स करें। ये तो हमारे दाने वाले बर्तन में थोड़ा बहुत रात का कोई कल शाम का दाना बचा हुआ था, इस वजह से हम इसमें मिक्स कर रहे हैं। तो अभी हम आपको बल्कि आगे चल के इस वीडियो में दिखाएंगे कि चूज़े कितनी शौक़ से प्याज को खा, कोई ज़बरदस्ती नहीं करनी पड़ती है, अपनी मर्ज़ी से जी प्याज को खा लेते हैं। बल्कि ये वीडियो में आपको दिखाते हैं हम कि ये देखें जी कितने शौक़ से ये मेरे चूज़े जो हैं ये प्याज खा रहे हैं। और ये अमल आपने हफ्ते में जी 2 से 3 दफ़ा लाजमी करना है। ये प्याज आपने ग्राइंड करके इनको खिलाना है। बहुत बेहतरीन एंटीबायोटिक है जी, किसी किस्म की वबाई मर्ज़ हो उनसे इनको महफूज रखता है और कोई जो मर्ज़ चल भी रहा हो तो उनसे भी इनको महफूज रखता है। पोटे की सफाई करता है जी। प्याज नेचुरल खुराक है और लाजमी जी अपने परिंदों को खिलाएं। मैं तो हफ्ते में एक बार प्याज, लहसुन और अदरक का पानी वगैरह भी अपनी मुर्गियों को और चूज़ों को पिला देता हूँ। उनसे इनकी इम्यूनिटी को और मजबूती मिलती है और बीमारियों से लड़ने की इनमें ताकत आ जाती है कि अगर कोई वबाई मर्ज़ आ भी जाए कि हफ्ता 10 दिन अगर मुर्गी चूज़ा बीमार भी रहता है तो वो उसमें लड़ने की ताकत और हिम्मत होती है बीमारी से। तो ये अमल आपने हफ्ते में 2 से 3 दफ़ा लाजमी करना है जी अपनी मुर्गियों और चूज़ों के लिए। मुर्गियों और चूज़ों की सेहत का बड़ा ख़ास ख्याल रखना पड़ेगा आप लोगों को, तब जाके ये सर्वाइव कर सकेंगे। अगर आपने अपनी घर की छत पे मुर्गियाँ, चूज़े या कोई परिंदे रखे हैं तो उनकी बड़ी ख़ास केयर करनी पड़ती है जी। जानदार जो होते हैं ये बड़े मासूम जानवर होते हैं, परिंदे होते हैं, इनकी बड़ी ख़ास ख्याल रखना पड़ता है। तो इनकी डाइट प्लान आप ये चीज़ें जो देसी खुराकें होती हैं इनसे आप इनका डाइट प्लान बड़ा मतलब बेहतरीन सा रख सकते हैं और इनका प्याज खाने से इनका हाजमा भी बड़ा बेहतरीन रहता है मुर्गियों और चूज़ों का। तो ये आप लाजमी ये अपने मुर्गियों और चूज़ों के लिए ना ये अद्वियात से बचने के लिए प्याज को जो है लाजमी ग्राइंड करके दिया करें। और अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में अपनी राय का ख़ास तौर पे इजहार कीजिएगा कि ताकि हम आपके लिए और बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोस बना सकें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।